दोस्तों नमस्कार। तुलसी का नाम तो आप सभी लोगों ने सुना होगा, सभी भाई बहनों ने सुना होगा। यह बड़ों में ज़बरदस्त काम करती है और बच्चों में भी। किसी भी भाई बहन को नज़ला ज़ुकाम खांसी हो जाए तो यह बहुत ही अच्छा कार्य करती है। गर्म पानी में इसकी 2-2 बूंद, आधा गिलास पानी में 2-2 बूंद डालकर पीने से जल्दी नज़ला ज़ुकाम खांसी दूर हो जाता है। अगर आपके पेट में गैस है तो ताज़े पानी में लेनी चाहिए इसकी 3-3 बूंद। यह बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है कीवा गोल्ड तुलसी। इसमें 5 प्रकार की तुलसी पड़ी हुई है। कृष्णा तुलसी, वंश तुलसी, रामा तुलसी, विष्णु तुलसी, गोला तुलसी। प्यूरिफाइड वाटर है कीवा गोल्ड तुलसी। बहुत ही शानदार प्रोडक्ट है, बहुत ही ज़बरदस्त प्रोडक्ट है कीवा गोल्ड तुलसी। गोल्ड तुलसी बहुत ही शानदार प्रोडक्ट। इसमें 5 प्रकार की तुलसी है। पेट में गैस नहीं बनने देती और खाना भी जल्दी हजम हो जाता है। इसकी 2-2 बूंद सुबह शाम पानी में लेने से पेट में गैस नहीं बनती, अफारा भी नहीं आता और शीघ्र खाना हजम हो जाता है कीवा गोल्ड तुलसी। वैसे तो सभी तुलसियाँ अच्छी रहती हैं, परंतु हमने कीवा गोल्ड तुलसी यूज की है, इसीलिए हम इसके बारे में बता रहे हैं। तुलसी तो सभी को पता है, हर तरह से तुलसी फ़ायदेमंद होती है। तुलसी का नाम ही काफ़ी है। तुलसी एक प्रकार से माता होती है, तुलसी माता। तुलसी माता बहुत ही अच्छी चीज़ होती है। इसकी पूजा भी की जाती है क्योंकि इसमें अनेक गुण होते हैं। एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल, एंटी इन्फ्लेमेंट, एंटीऑक्सीडेंट। यह शरीर में टॉक्सिन नहीं बनने देती, टॉक्सिन से बचाती है। टॉक्सिनों को ख़त्म कर शरीर को स्वस्थ रखती है कीवा गोल्ड तुलसी।